क्लासिक 350 बाइक है ये। और इस बाइक में एक प्रॉब्लम है कि गाड़ी जब स्टार्ट करो और उसके बाद हैंडल जब मोड़ते थे तो गाड़ी ऑफ हो जाती थी, और सीधे हैंडल जब करते थे तो स्टार्ट हो जाती, चलने लगती थी। तो इस गाड़ी के अंदर वायरिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है। मैंने वायरिंग को खोल लिया है और अब मैं बताता हूँ कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, क्यों ये दिक्कत कर रही थी। तो देखिए, जनरली क्या होता है कि जब भी ऐसी दिक्कत आती है कि हैंडल मोड़ने पे गाड़ी बंद हो जाती है, कोई भी हो, चाहे वो 100 सीसी हो या फिर क्लासिक 350 हो, रॉयल एनफील्ड हो, कोई भी गाड़ी हो, तो उसमें क्या होता है कि जब भी ऐसी दिक्कत आती है तो हम लोग यहाँ से खोल करके इसको ठीक कर देते हैं। यहाँ से कोई तार वगैरह टूटा होता है तो उसको हम यहाँ से खोल करके सही कर देते हैं। लेकिन इस बाइक में क्या हुआ कि यहाँ से कोई प्रॉब्लम नहीं थी। हमने पहले यहाँ पे खोला वायरिंग, और यहाँ वायरिंग चेक की तो यहाँ पे कोई भी वायर कटा नहीं था। उसके बाद फिर हमने यहाँ पे खोली, इसका टैंक खोला पहले। टैंक खोलने के बाद फिर मैंने और भी स्टिक वाल वगैरह के तार चेक करे तो वो सब सही थे। तो उसके बाद फिर मैंने जब यहाँ वायरिंग खोली तो मुझे यहाँ पे एक प्रॉब्लम मिली। देखिए, ये वायर जो ये वाला वायर है, इसके अंदर 3 वायर कनेक्ट हैं। ये चॉकलेटी कलर का है, चॉकलेट एंड वाइट कलर का वायर है। और ये इधर से सिंगल वायर है, यहाँ से 3 वायर, यहाँ पे इसका ज्वाइंट है। तो इस वजह से ये यहाँ से मुड़ मुड़ करके टूट गया, क्योंकि यहाँ पे वायरिंग ऐसे बंधी रहती है ऐसे, और जब हैंडल मोड़ते हैं तो यहाँ से थोड़ा खिंचाव आता है। देखिए, मैं अभी दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए, अभी हैंडल मोड़ूंगा और ये देखिए वायरिंग आगे पीछे हो रही है। तो ये यहाँ से टूट गया था, यहाँ से खिंचाव ले रहा था, इस वजह से ये यहाँ से वायर टूट गया था। और टूटने के बाद ये यहाँ पे एक ये स्लिप लगी होती है इसके ऊपर, ये इस टाइप की स्लिप लगी होती, तो इसके अंदर था। तो दिक्कत ये थी कि पूरा अलग नहीं हुआ था, ये इसमें हल्का ज्वाइंट था। तो जब हैंडल मोड़ते तार अलग खिंचाव बढ़ता था तब ये हट जाता था, तो गाड़ी बंद हो जाती थी। जैसे हैंडल सीधा करते थे तो फिर से ये ज्वाइंट हो जाता था, तो उससे गाड़ी फिर से स्टार्ट हो जाती थी। तो ये प्रॉब्लम थी। तो इसको हमने खोला है और खोल करके इसकी जो वायरिंग है इसमें टेप वगैरह कर करके थोड़ा और तार इसमें लगा करके इसमें बढ़िया टेप करके उसके बाद इसको बांधते हैं। उसके बाद फिर गाड़ी को स्टार्ट करते। तो अब इस बाइक की जो वायर है ये हम इसको जोड़ देंगे और उसके बाद बाइक को ठीक कर देंगे, इसमें टेप वगैरह करके वायरिंग से वैसे ही कर देंगे वायरिंग। तो अगर आपके पास ऐसी कोई दिक्कत आती है, कोई रॉयल एनफील्ड में अगर हैंडल मोड़ने पे गाड़ी बंद हो रही हो, लाइट वगैरह कोई भी नहीं बंद हो रही, देखिए लाइट वगैरह सब जल रही है, हेडलाइट या हॉर्न सेल्फ वगैरह सब लग रहा था, बस प्रॉब्लम है ये कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। हैंडल सीधा करने के बाद स्टार्ट हो जाएगी और जैसे ही लेफ्ट साइड हैंडल मोड़ने पे गाड़ी बंद हो जाती थी। तो ऐसी अगर कोई दिक्कत आती तो आप ये यहाँ पे भी चेक कर लें एक बार, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले यहाँ पे चेक किया जाता है, अगर यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है तो फिर एक बार यहाँ चेक कर लें, तो आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। वायरिंग से रिलेटेड जो भी यहाँ तार वगैरह कटे होंगे उसको जोड़ देंगे तो सही हो जाएगा। तो इसी वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो, तब तक नमस्कार, खुदा हाफिज़ एंड बाय बाय।